स्वामी जी, अब आपने संजीवनी की याद दिला दी। मैं देख रहा हूँ घड़ी भी कह रही है सूत्र दिए कि हमें संजीवनी की तरफ बढ़ना चाहिए अब। स्वामी जी, आज की संजीवनी का वीडियो नासिक महाराष्ट्र से आया है। देखिए राजन गायकवाड़ क्या बता रहे हैं। गोरखमुंडी यह एक छोटी वनस्पति है। इस वनस्पति में सर्दियों के मौसम में गेंद की तरह छोटे छोटे फूल लगते हैं। इस वनस्पति के औषधीय उपयोग बहुत सारे हैं। चर्म रोग में पत्तों को पानी में पीसकर लगाने से फायदा होता है। सूखी खांसी के लिए जड़ का चूर्ण शहद के साथ सेवन करें। थायराइड में पंचांग पीसकर गले पर लेप लगाने से फायदा होता है। मधुर आवाज या मधुर स्वर के लिए फूलों का चूर्ण शहद के साथ लेने से आवाज मधुर हो जाती है। स्वामी जी, मैं रफ़ी की तरह से स्वामी जी गा सकता हूँ इसको इस्तेमाल करने के बाद? गोरखमुंडी आयुर्वेद में बड़ी उपयोगी औषधि है, जैसे भाई साहब ने बताया। और गुरु गोरक्षनाथ ने, गुरु मत्स्येंद्र नाथ जी ने जैसे गोरख संहिता में, घृण्ड संहिता में सूत्र दिए हैं योग के, ऐसे हम करते रहेंगे तो निश्चित रूप से योग आयुर्वेद की संजीवनी से सबके जीवन स्वस्थ रहेंगे। बहुत बहुत प्रणाम। कल फिर मिलेंगे 7:56 पर। बोलो भारत माता की, इंडिया टीवी की। बहुत बहुत शुक्रिया स्वामी जी, धन्यवाद।